हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ मीरा। मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। आज हम आप लोगों के लिए काढ़ा की रेसिपी लेके आई हूँ। जब भी हमें सर्दी खांसी होती है तो यह काढ़ा हमें बहुत ही फ़ायदा करता है, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। तो ये हमें ज़रूर पीना चाहिए। जब भी हमें खांसी, बहुत ज़्यादा खांसी आ रही हो या सर्दी हुई हो तो ये काढ़ा उसमें बहुत ही लाभदायक है। तो ये हमें ज़रूर बना के पीना चाहिए। जैसे अभी हमें खांसी आ रही है तो हम अपने लिए ये काढ़ा बनाने जा रहे थे, तो मुझे लगा कि हम आप लोगों से भी शेयर करें। तो आइए जान लेते हैं तो उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए। यहाँ पे हम चाय पत्ती लिए हैं, अजवाइन, सौंठ पाउडर, काली मिर्च, नमक, अदरक कद्दूकस कर लिए हैं, हल्दी पाउडर लिए हैं, दालचीनी पाउडर लिए हैं, इलायची और लौंग ले लिए हैं, और यहाँ पे थोड़ा से शुगर ले लें यानी चीनी, और यहाँ पे पानी ले लिए हैं। अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। फ्राई पैन हम रख दिए। सबसे पहले हम उसमें पानी डालेंगे। आपको जितना बनाना हो, कम बनाना हो या ज़्यादा बनाना हो तो उसी हिसाब से आप उसका सामान भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो पानी थोड़ा पहले गर्म होने देंगे। पानी गर्म हल्का हो गया। अब हम इसमें सबसे पहले चीनी डाल देंगे और जो अदरक कद्दूकस किए थे वो डाल देंगे। पहले हम इसको थोड़ा से गर्म करेंगे। वो हल्का गर्म हो गया। अब हम उसमें ये सारा सामान डाल देंगे। सारा एक साथ डाल देते हैं। सारा हम डाल दिए। अब हम इसको अच्छे से पकाएंगे। ये पक के जब थोड़ा से कम हो जाएगा तब हम इसको छानेंगे। ये काढ़ा वाकई में बहुत फ़ायदा करता है। बहुत ही अच्छा काढ़ा होता है ये 100% काम करता है। कैसी भी सर्दी हो आपको, ये 1-2 दिन में बिल्कुल आपको फ़र्क दिखाई देगा। बिल्कुल भी 50% तो आराम दे ही देगा। ये इतना अच्छा होता है ये। तो ये हमें ज़रूर पीना चाहिए। गैस को थोड़ा तेज कर देंगे अभी। बीच बीच में हमें ऐसे घुमा देना है, हिला देना है इसको थोड़ा से। इसी तरह से अच्छे से मिक्स कर देना है। जब भी आपको सर्दी खांसी की प्रॉब्लम हो तो आप ये काढ़ा ज़रूर बना के पीजिए। मेरी बात मानिए, बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही फ़ायदा करता है ये काढ़ा। बहुत ही जल्दी हमें आराम मिलता है इससे। यहाँ मेरे पास तुलसी की पत्तियाँ नहीं थी तो हम नहीं यूज़ किए हैं। अगर आपके पास तुलसी की पत्तियाँ हैं तो आप इसमें ऐड कर सकते हैं, वो भी डाल सकते हैं। ये देखिए पूरा अच्छे से पक रहा है ये। इसको दिन में 3-4 बार लिया जा सकता है। इससे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, नुकसान बिल्कुल भी नहीं करता है ये। काढ़ा बन के रेडी हो गया है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको हम छान लेंगे। इसी तरह से पूरा छान लिए। आप लोग देख सकते हैं कितना टेस्टी बना हुआ है काढ़ा। काढ़ा बनकर रेडी है पीने के लिए। आप लोग जब भी आपको सर्दी खांसी हो तो ज़रूर बना के पीजिए ये काढ़ा।
और कैसा बना है, कितना जल्दी आराम मिला है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोग को मेरा ये वीडियो पसंद आया है तो आप लोग इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए। जिन्होंने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरा चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दें ताकि कोई भी मैं ऐसे अच्छी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको जाए। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।